सुप्रभात मित्रों। प्रातः 5 बजे आँख खुली, वैसे ही खुली कम, जबरदस्ती खोली। तत्पश्चात हमने अपने पटुओं को निहारा। खैर किसी तरह हमने उन्हें ग्रहण किया। फिर हम निकल पड़े अपने दिन की शुरुआत कर। फिर हमने किया व्यायाम। ही क्षणों में परिश्रम के जलकण इस प्रकार टपकने लगते हैं मानो हम व्यायाम नहीं नहर खुदाई करने निकले। इसी बीच एक श्वान हमसे कहता है, बस इसी हंसी के ठिठोले के संग हमारे आज के दिवस की मंगलमय शुरुआत होती है।